Hello students, today we are going to start chapter 9 of 8th class reproduction in animals. तो 7th क्लास में आपने रिप्रोडक्शन इन प्लांट स्टडी किया था. इस क्लास में हम रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स के बारे में स्टडी करेंगे. तो रिप्रोडक्शन इज ए बायोलॉजिकल प्रोसेस बाय विच लिविंग बींग्स गिव बर्थ टू ए न्यू जनरेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स ऑफ सेम काइंड. मतलब जो लिविंग बींग्स होते हैं वो अपनी जनरेशन को आगे बढ़ाने के लिए अपने जैसे इंडिविजुअल्स को जन्म देते हैं, उसको हम रिप्रोडक्शन बोलते हैं. या फिर आप बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन देखना चाहते हो, रिप्रोडक्शन इज ए प्रोसेस बाय विच न्यू इंडिविजुअल्स ऑफ सेम स्पीसीज आर प्रोड्यूस्ड. ठीक है, ये बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन आपको बताई है. जो आपको ठीक लगती है वो डेफिनेशन आप लर्न कर सकते हो. तो अब हम देखते हैं इसकी इम्पोर्टेंस क्या है. व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ रिप्रोडक्शन. तो रिप्रोडक्शन इम्पोर्टेंट इसलिए है बिकॉज बिना रिप्रोडक्शन के कोई भी स्पीसीज अर्थ पे लंबे टाइम तक सरवाइव नहीं कर पाएगी. अगर कोई अपनी स्पीसीज को मेंटेन करना चाहता है, अपने एग्जिस्टेंस को बनाए रखना चाहता है, तो उनको रिप्रोड्यूस करना पड़ेगा. ठीक है, तभी उनका वंश आगे बढ़ेगा, तभी उनकी जो स्पीसीज आगे जनरेशन टू जनरेशन आगे बढ़ेंगी. तो रिप्रोडक्शन नहीं होगी तो यंग वंस पैदा नहीं होंगे, यंग वंस पैदा नहीं होंगे तो स्पीसीज आगे कंटिन्यू नहीं कर पाएगी, वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी एक दिन. ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं लाइक प्लांट्स देयर आर टू टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, न्यू ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होते हैं फ्रॉम ए सिंगल पेरेंट विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ सेक्स सेल या गैमेट्स जिनको हम बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. जैसे अमीबा में होती है. बाइनरी फिजन के बारे में हमने 7th क्लास में स्टडी किया था. अमीबा एक सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म है, उसके लिए रिप्रोडक्शन भी वही है, सेल डिवीजन भी वही है. एक सेल दो में डिवाइड कर जाती है, वही उसके लिए रिप्रोडक्शन है. तो यहाँ पे एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है, तो ये होगी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, प्रोडक्शन ऑफ ए न्यू ऑर्गेनिज्म फ्रॉम टू पेरेंट्स. ये RWO लिखा है, रीड इट एज टू पेरेंट्स बाय मेकिंग यूज ऑफ देयर सेक्स सेल और गैमेट्स इज कॉल्ड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं अपोजिट सेक्स के, वन मेल एंड वन फीमेल. उनके जो गैमेट्स होते हैं वो फ्यूज करते हैं जिससे जाइगोट बनता है. तो ह्यूमंस में, डॉग्स में, कैट्स में, फिश, फ्रॉग सब में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है. ठीक है, तो ये हमने 7th में भी स्टडी किया था एक बार, बस इस रिवीजन हुआ है और थोड़ा सा सेंस चेंज हो गया है, एनिमल में मीनिंग सेम है. तो ये है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स. इसको हम समझने की कोशिश करते हैं. जो होल प्रोसेस होती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के एनिमल्स में, उसमें फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स होती है. मेल गैमेट्स को हम बोलते हैं स्पर्म, फीमेल गैमेट को बोलते हैं हम एग. फिर वो ज्वाइन करते हैं, ठीक है, एंड दे फॉर्म ए जाइगोट. जाइगोट इज कॉल्ड फर्टिलाइज्ड एग, मतलब एग की फर्टिलाइजेशन हो चुकी है. फिर उसकी जाइगोट की ग्रोथ होगी, फिर वो ग्रो करके डेवलप करेगा टू फॉर्म ए बेबी एनिमल. तो ये शॉर्ट में आपको बताई गई है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल. तो जो मेल पेरेंट होता है वो प्रोड्यूस करता है मेल गैमेट विच इज कोल्ड स्पर्म्स, और जो फीमेल पेरेंट्स होती है वो प्रोड्यूस करती है फीमेल गैमेट विच इज कोल्ड ओवा या एग भी आप कह सकते हो. फिर स्पर्म एंटर करता है एग के अंदर. फिर एंटर करने के बाद जो स्पर्म का न्यूक्लियस है वो एग के न्यूक्लियस के साथ फ्यूज करता है और एक न्यू सेल बनती है जिसको जाइगोट बोलते हो या फर्टिलाइज्ड एग कहा जाता है. फिर जाइगोट रिपीटेडली डिवाइड करता है और उससे बनता है एम्ब्रियो. फिर एम्ब्रियो ग्रो करके बनता है फीटस जिसको भ्रूण कहा जाता है. और फिर फीटस ग्रो करता है एंड डेवलप्स इनटू ए न्यू बेबी एनिमल. तो नीचे आपको जाइगोट फॉर्मेशन दिखा रखा है इमेज में. तो ये थी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल की समरी, शॉर्ट में आपको बताया गया. नेक्स्ट वीडियो में हम ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में स्टडी करेंगे. अगर आपको यहाँ तक कोई समझ में नहीं आ रहा कोई टॉपिक तो आप पूछ सकते हैं. थैंक यू, हैव अ नाइस डे.